आज के थर्ड वीडियो में हम देखेंगे कि हाउ टू क्रिएट फोल्डर कैसे बनाया जाता है। तो फोल्डर बनाने के लिए हम पहले जाएंगे एडिट मोड में। एडिट मोड में जाने के बाद हम प्रोग्राम वाला बटन प्रेस करेंगे। जैसे प्रोग्राम वाला बटन चलेंगे तो हमारे सामने डिस्प्ले ओपन हो जाएगी। अब हमें जो भी फोल्डर का जो नाम लिखना है वो टाइप कर देंगे। तो मैं इधर लिख देता हूँ मेरा नाम, बराबर। ये मैंने टाइप किया है। उसके बाद क्रिएट फोल्डर, जैसे क्रिएट फोल्डर करेंगे तो हमारे सामने ऐसा फोल्डर मैंने जो नाम दिया वो क्रिएट हो गया है। तो अभी दोस्तों इस तरह से हम फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। अगर दोस्तों ये मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए। थैंक यू।